अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आप देख रहे हो मेरा कश्मीर इमिग्रेशन न्यूज़ और मैं हूं आपका भाई प्रोफेसर मुजफ्फर मिर्ज़ा। आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि इंसान को कैसे कैसे मौके मिलते हैं और वो किन किन मौक़ों से कब, कहां और किस तरह इस्तेफादा उठा सकता है। दोस्तों, ये वीडियो है यूरोप के एक मुल्क के बारे में जहाँ पे जाना आजकल इतना मुश्किल नहीं है। ये नहीं कि बिल्कुल आप बस उठेंगे और चले जाएंगे, लेकिन कंपैरेटिवली यूरोप के दूसरे ममालिक में जाने से काफ़ी ईजी है। इसका प्रोसेस भी कोई लंबा नहीं है और ना ही आपको किसी एजेंट या किसी ऐसे वैसे बंदे की ज़रूरत है। बस आपने, अगर आपके पास लैपटॉप या मोबाइल है तो आप खुद ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। ये मुल्क यूरोप का दिल समझा जाता है। इस मुल्क में अगर आप कंपैरेटिवली मुकाबला करें यूरोप के दूसरे ममालिक से, तो तमाम ममालिक से ज़्यादा सहूलियात देने वाला ये मुल्क है। और इसमें इस वक्त लेबर फील्ड, ख़ासकर होटलिंग में, एग्रीकल्चर और फिशिंग के शुबे में बहुत सारी जॉब्स की इस वक्त डिमांड है। तरीका बहुत आसान है। उम्मीद है आप लोगों को वीडियो पसंद आएगी। मैं सारा तरीका आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं। उम्मीद है कि आप लोग अमल करके कुछ ना कुछ अप्लाई करेंगे। एक प्रॉब्लम आपको आएगी कि जो वेबसाइट में आपको दे रहा हूं बेसिकली वो डच लैंग्वेज में है और उसको आपने ट्रांसलेट करना है इंग्लिश लैंग्वेज में। अगर आपके पास मोबाइल है या कंप्यूटर लैपटॉप है तो आप आसानी से गूगल से उसकी ट्रांसलेट कर सकते हैं। पूरा तरीका मौजूद है, किस तरह आपने करना है बहुत सिंपल है। आपकी सीवी होनी चाहिए यूरोपियन स्टैंडर्ड की। ये नहीं कि आप 15 सफ़े की सीवी जिसमें फ़ोटो भी लगे हो, पासपोर्ट भी लगा हो, आपकी पैदाइश से लेकर आपकी जवानी तक सारी हिस्ट्री उसमें लिखी हो। नो, 1 पेज या मैक्सिमम 2 पेज सीवी होनी चाहिए यूरोपियन स्टैंडर्ड की, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों, आते हैं असल मकसद की तरफ। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हो सके तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा देना, क्योंकि आप जब मुझे सब्सक्राइब करते हैं या बेल आइकन को दबाते हैं तो मेरा भी एक मोटिवेशनल अमल होता है, मुझे मोटिवेशन मिलती है और फिर मेरा दिल करता है कि और वीडियोस भी आपके लिए बनाऊं। तो दोस्तों, जिस मुल्क के बारे में आज हम बात कर रहे हैं, इस मुल्क का नाम है लग्जमबर्ग। आपने बहुत सुना होगा, बहुत सारे यूट्यूबर्स आपको बताते भी होंगे, तरीका भी बताते होंगे कि किस तरह अप्लाई करना है, लेकिन मैं आपको बड़ा सिंपल एक ही वेबसाइट आपको बताऊंगा। इस वक्त लग्जमबर्ग में सबसे ज़्यादा अगर डिमांड है तो वो होटल मैनेजमेंट, होटलिंग के शूबे में सबसे ज़्यादा डिमांड है। इस वक्त जो मैंने आज जो वेबसाइट्स पे सर्च किया, इस वक्त कम अज़ कम 400 से 500 जॉब्स ऐसी हैं जो पाकिस्तान में एक आम पढ़ा लिखा आदमी, यानी मैट्रिक पास है, अगर एफए पास है तो बहुत ही अच्छी बात है, अगर मैट्रिक पास है तो वो अप्लाई कर सकता है। और चांसेस ज़्यादा होते हैं, होटल की जॉब के चांसेस इसलिए ज़्यादा होते हैं कि ये होटल खुद मुख्तार होते हैं, ये खुद स्पॉन्सर लेटर आपको देते हैं। आपका तजर्बा, अगर आप शेफ़ हैं, अगर आप साइड शेफ़ हैं, तंदूरी शेफ़ हैं, या आप वेटर हैं, या आप फ्रंट पे काम कर सकते हैं, तो आपकी उन्होंने आपको नहीं देखना है, ना ही आप उनके सामने होंगे। आपकी सीवी जो मैंने पहले बताया, मुख्तसर यूरोपियन स्टैंडर्ड की सीवी, आपका नाम, एड्रेस, पता, तालीम, क्वालिफिकेशन और तजर्बा, दैट्स इट। इसके अलावा आपने ईमेल आपने लिखनी होती है, वो तो लिखनी है, बाकी लंबी तफसीलें लिखने की ज़रूरत नहीं है। आपकी सीवी देखेंगे और मैं जो आपको तकरीबन 500 जॉब्स के बारे में बता रहा हूँ, ये वो होटल्स हैं, इंटरनेशनल होटल्स हैं, ये खुद मुख्तार है और ये खुद आपको स्पॉन्सर देने के एहल हैं। तो आपने क्या करना है, अपनी अच्छी सी सीवी बना के जो मैं आपको वेबसाइट दे रहा हूँ उस पर आपने अपलोड करनी है, अपना अकाउंट क्रिएट करना है और आपने अपलोड कर देनी है तमाम डिटेल्स। वहाँ पे आपका नाम, एड्रेस, पता, फ़ोन नंबर, ईमेल, वो सब आएंगे, आपने फिलअप करके अपनी सीवी अपलोड करनी है। यह है होटलिंग की जॉब। इसके अलावा जनाब वहाँ पे एग्रीकल्चर, जो ज़राअत, जो बिल्कुल आम पढ़े लिखे लोग हैं, यहाँ पे अंग्रेज़ी बोलने की भी कोई ख़ास ज़रूरत या डिमांड नहीं है। जॉब रिक्वायरमेंट्स में इंग्लिश लैंग्वेज ज़रूरी नहीं है, अगर आपको आती है तो वो प्लस पॉइंट है। तो एग्रीकल्चर तो आप समझते हैं कि ये बागबानी होगी, ज़राअत होगी, जैसे फसलें होगी, इसके अलावा सब्जियां होगी, फ्रूट होगी, इनकी पिकिंग होती है, इनकी पैकिंग होती है, कटिंग होती है और इनको मार्केट तक पहुंचाना होता है। ये जॉब्स एग्रीकल्चर की भी बहुत ज़्यादा जॉब्स हैं इस वक्त। और ख़ासकर पाकिस्तान, इंडियन और बांग्लादेशी लोग, हम लोग तो ज़राअत से अच्छे खासे वाकफियत रखते हैं। अगर हमारे पास तजर्बा नहीं है तब भी हमें पता होता है कि सब्जियाँ किस तरह काटी जाती हैं, फल किस तरह चुने जाते हैं, पैक किस तरह करे जाते हैं। ये है जनाब दूसरी फील्ड। तीसरी फील्ड जिसमें इस वक्त जॉब्स आ रही हैं लग्जमबर्ग में, वो है जनाब फिशिंग। क्योंकि आपको पता है कि
इस वक्त जो लग्जमबर्ग की इकोनॉमिक्स है वो फिशिंग, होटलिंग और सियाहत पे चल रही है। तो फिशिंग में भी आपको कोई ख़ास तजर्बे की ज़रूरत नहीं है। आपने कैसे यानी उनको अगर वो मछलियाँ पकड़ी जाती हैं तो उनको कैसे सेव किया जाता है, कैसे केमिकल लगाए जाते हैं, उनको उनसे बदबू कैसे दूर की जाती है, उनको साफ़ करके पैकिंग करने का ये अमल होता है। थोड़ी सी मुश्किल जॉब है, हार्ड जॉब है, लेकिन पाकिस्तान में फारिग बैठने से अच्छी जॉब है। दोस्तों, लग्जमबर्ग एक ऐसा मुल्क है जिसका दारो मदार मैंने आपको बताया कि बुनियादी तौर पर जिस तरह पाकिस्तान एक ज़राई मुल्क कहलाता है, लेकिन ज़राअत तो वहाँ पे नहीं होती है, लेकिन लग्जमबर्ग हकीकतन में यहाँ सियाहत, एग्रीकल्चर और फिशिंग 3 बड़े शुबे हैं जिस पर यह चल रहा है। आपको अगर आप अप्लाई करते हैं, मैं आपको वेबसाइट दे रहा हूं, अगर उस पर जाके आप अपनी CV आप अपलोड करते हैं, अप्लाई करते हैं, अगर आपको वहां से स्पॉन्सर लेटर मिल जाता है तो इसके फ़ायदे क्या हैं दोस्तों। लग्जमबर्ग यूरोप में बल्कि दुनिया में वाहिद मुल्क है जहाँ पे ट्रांसपोर्टेशन फ्री है। आप जहाँ पे जाएँ आएँ, शहर में जाएँ, टाउन में जाएँ, जिधर भी जाएँ, आपके लिए आप किराया नहीं देते, मुफ्त उस आपकी क्या होती है वो ट्रांसपोर्टेशन फ्री होती है। प्लस अगर आप औरत हैं, आपका वीज़ा, आपका स्पॉन्सर लेटर मिल जाता है तो आप अपने खामंद को, अगर आप खामंद हैं तो अपनी बीवी को फ्री आप वहाँ पे ले जा सकते हैं और आपका डिपेंडेंट वहाँ पे काम करने की इजाज़त है। अगर आपके बच्चे हैं तो तालीम वहाँ पे फ्री है, हॉस्पिटलिटी वहाँ पे फ्री है, सेहत का निज़ाम वहाँ पे फ्री है। दोस्तों, अब बात आती है तनख्वाह की कि वहाँ पे तनख्वाह क्या है। अगर आपको एक आम नॉर्मल सी जॉब मिल जाती है तो 3,400 यूरो बेसिक तनख्वाह, जो अगर आप डिवाइड करें ज़रब तकसीम दें जैसे हम करते हैं पाउंड्स को, डॉलर को, पाकिस्तान में जाते हैं, तो वो बनती है तकरीबन 8 से 10 लाख। तो करना आपने क्या, आपने जनाब थोड़ी सी हिम्मत करनी है, थोड़ी सी हौसला रखना है, थोड़ी सी हिम्मत करके हौसला करके अपनी CV उस पोर्ट्रेट पे जाके अपलोड करनी है, अपनी तमाम तफसील, अपनी तालीम, एजुकेशन, एक्सपीरियंस, कहीं आपने होटल में काम किया हुआ है, कहीं फैक्ट्री में काम किया है, कहीं आपने फिशिंग के बारे में आप कुछ जानते हैं, जो कुछ भी आपके पास, ये तो नहीं मुझे पता कि कौन कौन किस तरह अप्लाई करेगा और कौन कौन क्या क्या जानता है। तो जो आप हैं आप उसको डिस्क्राइब करें और अपनी CV में लिख कर अपलोड कर दें। अकाउंट आपको बनाना पड़ेगा, इजी है, बिल्कुल इजी है। थोड़ा सा प्रोसेस मुश्किल इसलिए है कि ये डच ज़बान में आती है, इनकी ये जो वेबसाइट है, तो इसको आप गूगल पे जाके इसको ट्रांसलेट कर सकते हैं इंग्लिश में। तो आप अपनी CV अपलोड करके कवर लेटर, एक नाइस चार्मिंग सा कवर लेटर आपने बनाना है जिसमें आपने अपने आप को डिस्क्राइब करना है कि आप क्या हैं और आप क्यों जाना चाहते हैं, आप ये काम क्यों करना चाहते हैं, अपनी दिलचस्पी, अपनी अटेंशन आपने शो करनी है। तो मैं ये तो नहीं कहता हूं कि पूरे पाकिस्तान को वीज़े मिल जाएंगे, लेकिन अगर 500 असामी सिर्फ होटलिंग में है, ज़राअत छोड़कर, फिशिंग छोड़कर, इसके अलावा ड्राइवर्स की जॉब्स हैं वो छोड़कर, अगर आप जो कुछ आपके पास है उसके मुताबिक आप अप्लाई करते हैं, तो अगर 10 बंदों का भी वीज़ा मेरे पाकिस्तानियों का या कश्मीरियों का हो जाता है तो मुझे खुशी होगी ये मालूमात आपको देने में। दोस्तों, उम्मीद है ज़रूर सर्दियों के इस मौसम में कंबल रख के, रज़ाई रख के आप बैठे हैं, जहाँ भी बैठे हैं या होटल पे बैठे हैं, अपना मोबाइल ऑन करके इस वेबसाइट को ऑन करें, अपनी डिटेल वहाँ पे डालें। इंशाअल्लाह ताला अगर आप हरकत करते हैं तो बरकत अल्लाह की ज़ात देती है। रोज़ी लिखने वाला रब है, कोई वसीला बनता है। हो सकता है कि मेरी यही शॉर्ट मुख्तसर सी जो वीडियो है आपको मालूमात दे, आपको ये वेबसाइट मिले, आप अपनी डिटेल डालें और खुदा रसूल ने आपकी वहाँ पे रोज़ी लिखी हो, आपका वर्क परमिट आ जाए, आपको स्पॉन्सर लेटर मिल जाए। इससे क्या होगा, आपकी फैमिली, आपके बच्चे, आपका ख़ानदान, वालिदैन, बहन भाई सारे खुशहाल हो जाएंगे। मुझे उम्मीद है कि ये दिसंबर आखिरी हफ्ता सोते हुए नहीं गुजारना है, ये कुछ करें, ये वक्त है अमल का। मोबाइल आपके पास है, और भी अगर आपके पास नहीं है तो किसी दोस्त रिश्तेदार के पास है, या किसी शॉप, कंप्यूटर वाली शॉप पे जाके वहाँ उनको 10, 15, 20 पाउंड रुपए दे के आप CV अपलोड कर सकते हैं। हिम्मत करने से, कोशिश करने से सब कुछ मिलता है, सोने से सोना ही मिलता है। खुदा हाफिज़।